नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एकेडमी सिविल सर्विसेज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इम्पोर्टेंट वीडियो में हम बात करने वाले हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट RARO के टाइपिंग टेस्ट के बारे में, जो सिलेक्शन का फाइनल और सबसे अहम डिसीजन स्टेज होता है। लोगों की डिमांड थी कि इस पर वीडियो बनाया जाए, जिसमें स्ट्रेटजी के बारे में और इसकी स्पीड के बारे में संपूर्ण चर्चा करेंगे। अगर स्पीड की बात की जाए तो स्पीड कितना है? स्पीड है 25 वर्ड पर मिनट। तो कितना मैटर टाइप करना होता है? 500 वर्ड। ठीक। और स्ट्रेटजी के बारे में भी चर्चा करेंगे, जिससे कि हमको पूरे फुल मार्क्स आ जाए, फुल नंबर मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं स्पीड के बारे में। सबसे पहले माना दोस्तों, माना एक कैंडिडेट है, ठीक, जिसका GS में कितना आया? 170 मार्क्स आए। ठीक। अब इसने 500 वर्ड टाइप किए, 500 टाइप किए और पूरा 20 मिनट टाइम लिए। ठीक। इनका वर्ड पर मिनट कितना निकल गया? 500 बटे कितना आया? 25 वर्ड पर मिनट आया। ठीक। और इनको मार्क्स कितने मिले? 50। एक वर्ड का 0.1 नंबर मिलता है। 500 गुणे 0.1 करेंगे तो 50 मार्क्स आ जाएंगे। ठीक, 50 नंबर। दोनों मिला के फाइनल कट ऑफ निकाली जाएगी। इसमें 170 प्लस 50 कितना हो जाएगा? इनका टोटल मार्क्स 220। और प्रीवियस कट ऑफ 210 गई थी, लगभग इसी के आसपास 210, 5, 215 के आसपास रहती है कट ऑफ। ठीक, हम लोगों को 215 220 के बीच में लेके चलना है। इस बेस पे तो कैंडिडेट ए का सिलेक्शन तो हो गया। ठीक, हो जाएगा। ठीक, अब दूसरा देखते हैं। माना कैंडिडेट बी है। बी क्या किया? 500 वर्ड टाइप किया। ठीक, 500 वर्ड तो टाइप किया। अब क्या किया इसने गलती कर दी। कितना? 10 गलत कर दिया। इसका 10 गलत हो गया। और टाइम लिया पूरा। टाइम कितना लिया? टाइम लिया 20 मिनट। ठीक, और 10 गलती हो गई, और गलती काउंट नहीं होती है। कितना हो जाएगा? 500 माइनस 10 कितना? 490। और कितना टाइम लिया है? पूरा 20 मिनट बटे 20। इनकी टाइपिंग स्पीड कितनी निकल के आएगी? 24.5 वर्ड पर मिनट। ठीक, ध्यान रखना है दोस्तों कि गलत वर्ड स्पीड में काउंट नहीं होते, वो हट जाते हैं। हमेशा सही वर्ड ही स्पीड काउंट होता है। इनको मार्क्स तो मिल गए कितना? 49, पर ये फेल हो गए टाइपिंग में। 49 हो गए। और GS में से 170 था, कितना हो गया इनका? 219 नंबर मिले, लेकिन तब भी एक फेल है। क्यों? क्योंकि टाइपिंग स्पीड कितना है? 25 वर्ड पर मिनट। इनकी टाइपिंग स्पीड कितनी निकल के आई है? 24.5 वर्ड पर मिनट। इस बेस पे इनका सिलेक्शन नहीं होगा। यानी 25 वर्ड पर मिनट स्पीड होना कंपलसरी है, स्पीड अनिवार्य है। ठीक, अब दूसरा केस देखते हैं। एक कैंडिडेट C है। ठीक, ये क्या करता है? ये 500 वर्ड टाइप करता है। 500 टाइप किया। ठीक, अब क्या किया? 10 गलती कर दी इसने। 10 गलती भी कर दी। ठीक, पर ये 18 मिनट में सबमिट कर दिया। 18 मिनट सबमिट कर दिया। ठीक, इसकी स्पीड कितनी निकल के आएगी? 10 गलती कर दी। 500 में 490 18 हो जाएगा। इसकी स्पीड कितनी निकल के आएगी? 27.2 वर्ड पर मिनट। ठीक, और इसके टोटल मार्क्स कितने मिलेंगे? 49 पॉइंट मल्टीप्लाई 1 कर देंगे, कितना आ जाएगा? 49 मार्क्स। और GS में 170 है। 170 प्लस 49, 219 पे इसका सिलेक्शन हो गया। और बी का क्या हुआ था? बी का 219 आने पर सिलेक्शन नहीं हुआ था। क्यों? क्योंकि इनकी वर्ड टाइपिंग पर मिनट कितना था? 24.5 था, और इसका 27.2 है। मतलब 25 वर्ड पर मिनट लाना कंपलसरी है। अगर कुछ लोग और पहले करना चाहें, जैसे कुछ लोग बोलेंगे कि
कि हम 40 वर्ड टाइप करेंगे और 15 मिनट सबमिट कर देंगे। ठीक, इनकी स्पीड कितनी निकल के आ जाएगी? इनकी निकल के आ जाएगी 26.6 वर्ड पर मिनट। इनको मार्क्स कितने मिलेंगे? मार्क्स मिलेंगे 400 इंटू 0.1 लगभग 40 मार्क्स। ठीक, और 70 पाए, 170 जीएस में पाए हैं माना, और 40 है 210, तभी इनका हो जाएगा। दोस्तों टाइपिंग में नंबर लाना आसान है। कुछ लोग बोलेंगे हम टाइपिंग ही क्यों करना है, हम 100 वर्ड टाइप करेंगे और 2-3 मिनट सबमिट कर देंगे, हमारे वर्ड पर मिनट निकल के आ जाएगा। ठीक है, आप 100 वर्ड टाइप कर दिए 3 मिनट में, 33.33 वर्ड पर 33.33 वर्ड पर मिनट आ गया। ठीक, लेकिन इसमें क्या है, इससे मिलेंगे आपको महज 10 नंबर। ठीक, और टाइपिंग में 17 नंबर लाना अनिवार्य है। कितना? 17 नंबर अनिवार्य है, तब भी आप बाहर हो गए। स्पीड लानी है 25 वर्ड पर मिनट और नंबर कितना? 17 मार्क्स लाना कंपलसरी है, वरना आप जीएस में 200 का 200 लाएंगे, कोई मतलब नहीं। आई होप कि आप सभी लोग समझ गए होंगे। अब चलिए थोड़ा स्ट्रेटजी के बारे में देख लेते हैं। दोस्तों करने क्या है, जैसे आपने 500 वर्ड टाइप किए, जो टाइम बचा है जैसे 17 मिनट, 18 मिनट, 19 मिनट जो भी है उसमें सबमिट कर दीजिए, ताकि जो गलत हुआ उसमें कोई प्रॉब्लम ना हो और सही स्पीड निकल के आ जाए। स्ट्रेटजी की बात करें तो इसमें 50 में 50 लाना अनिवार्य है और लोग लाते भी हैं। हाँ, अभी के लिए क्या करना है, अभी के लिए हमको ध्यान देना है कि न्यूज़पेपर या बुक लेना है। ठीक, न्यूज़पेपर और या बुक से बुक लेना है, बुक नोटपैड में टाइप करना है। इसमें क्या करना है, सिर्फ फिंगर और अपने माइंड का कॉम्बिनेशन बनाना है। ठीक, फिंगर और माइंड का कॉम्बिनेशन बनाना है। ठीक, अभी एक्यूरेसी और स्पीड अपने आप आ जाएगी। ठीक, अभी इतना सब ध्यान, केवल लोग गलती क्या करते हैं, लोग पहले स्पीड ही बनाने लगते हैं। अभी आप फिंगर और माइंड सेट पे ध्यान देंगे और वीक में 4 से 5 दिन टाइप कीजिए और 1-2 टेस्ट देते रहिए। जैसे ही आप माइंड और फिंगर का कॉम्बिनेशन बन जाएगा, स्पीड भी आ जाएगी, एक्यूरेसी अपने आप बन जाएगी। ठीक, ये ध्यान देना है कि गलत वर्ड टाइप नहीं करना है, फिंगर सेट होना चाहिए। हाँ, 25 वर्ड पर मिनट की मांग है, 25 वर्ड पर मिनट, और हमको इतना टाइपिंग करना है जिसके लिए अभी पर्याप्त समय है, कोई जल्दीबाजी नहीं है। हमको 40 से 45 वर्ड पर मिनट लाना है, इतना अपना स्पीड रखना है, चाहे कैसे भी मैटर आए सब आसानी से हो जाए। तो मैटर कैसा आता है, इसमें मैटर आता है जजमेंट आता है। ठीक, हाई कोर्ट के जजमेंट के मैटर आते हैं, ऑर्डर्स, जजमेंट, ये सब मैटर आते हैं। ठीक, अगर टाइमिंग की बात करें तो टाइमिंग आप रख सकते हैं, अगर इंस्टीट्यूट जा रहे हैं तो 1 घंटा तो है ही वहाँ पे, अगर ये कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, अगर नहीं तो 30 मिनट पर डे। अगर इंस्टीट्यूट जा रहे हैं तो 1 आवर तो वहाँ तो मिलेंगे ही, और घर पे 30 मिनट पर डे अभी से देना है, तो आसानी से टाइपिंग निकल जाएगा, स्पीड बहुत आसानी से अच्छा हो जाएगा, अभी बहुत टाइम है। ठीक, आप इतना सिक्योर होकर चलिए कि 50 में 50 आना चाहिए। माना अगर जीएस में अगर 160 और 165 70 आ गया, ताकि आराम से हो जाए, कट ऑफ आसानी से निकाला जाए। ठीक, अभी तक कट ऑफ कितना गया, 210 प्रीवियस कट ऑफ गया था 2021 का, 2021 वाला कट ऑफ कितना गया था, 210 ही तो गया था। उत्तर लाना है, 160 में प्लस 50 कर देंगे तो आ ही जाएगा 210, इसी के आसपास जाएगा, इससे ज़्यादा तो जाएगा नहीं। और हमें पूरा टारगेट 210-15 के बीच में लेके चलना है, पूरा टाइपिंग और जीएस मिला के। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने डिटेल में समझा कि इलाहाबाद कोर्ट आर को टाइपिंग टेस्ट का पूरा पैटर्न, रिक्वायर्ड टाइपिंग स्पीड और एक प्रैक्टिकल स्ट्रेटजी, जिससे आप टाइपिंग टेस्ट को कॉन्फिडेंटली क्लियर कर सकते हैं। यहाँ याद रखने वाली सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि टाइपिंग टेस्ट स्पीड का नहीं, एक्यूरेसी और प्रैक्टिस का एग्ज़ाम होता है। अगर आप डेली थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करते रहेंगे तो और सही स्ट्रेटजी फॉलो करते रहेंगे तो सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता।
दोस्तों टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाइंग होता है, लेकिन इस स्टेज पर मैक्सिमम कैंडिडेट आउट हो जाते हैं, इसलिए लाइटली बिल्कुल मत लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि डेली टाइपिंग, मॉक टेस्ट, एग्ज़ाम ओरिएंटेड गाइडेंस, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, ताकि इन्फॉर्मेशन हर सीरियस एस्पिरेंट तक पहुंच सके। अगर आपको वीडियो में टेक एकेडमी सीरीज से आपके लिए लाता रहेगा ROR से रिलेटेड टाइपिंग प्रैक्टिस सीरीज, PYQ बेसिक स्ट्रेटजी और कंप्लीट एग्जाम गाइडेंस। इसी के साथ दोस्तों आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।